ओके जी, तो हमारे पास ये ग्रीन ई का इको फ्रेंडली कार चार्जर आया है USB टू टाइप सी। सो ये ओपन बॉक्स है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसके साथ जो है मैनुअल्स भी हैं। सो दीज आर द मैनुअल्स। आप देख सकते हैं कि ये यूरोप के जो है मैनुअल्स हैं। बॉक्स में और भी कुछ है एंड दिस इज यूरोपियन यूनियन। आप देख सकते हैं कि इको फ्रेंडली कुछ ब्रांडिंग है एंड देन 3.0 एंड एक छोटा सा पाउच एंड दिस इज ग्रीन ई और ये चार्जर, फास्ट चार्जर है ये, ब्रांडिंग ग्रीन ई। केबल्स की बात करें तो केबल्स बहुत अच्छी हैं इसकी, एज यू कैन सी ग्रीन ई की ब्रांडिंग ग्रीन ई एंड ऑल्सो अवेलेबल द ग्रीन ई ब्रांडिंग हेयर। आप क्वालिटी चेक करें इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है एंड ऑल्सो जैसे ही आप इसे यूज़ करेंगे उसके बाद में आप इसे बांध के भी रख सकते हैं। सो ये हमारे स्टोर पे अवेलेबल है, आप चाहें तो इसे बाय कर सकते हैं।